जैसे कि देख पा रहे हो फ्रेंड, ये है स्टार सिटी का इंजन। ठीक है, इंजन पूरा सही तरीके से कंप्लीट ओवरऑल हो रहा है और इस कंडीशन में ही ज़्यादा बेस्ट रहता है। जैसे कि आप देख रहे हो फ्रेंड, यानी कि इंजन करने का कुछ मज़ा अलग ही आता है इस तरीके से, अगर गाड़ी का इंजन खुला हुआ हो और फिर बात को फिट होता हो। ठीक है, पर मैं आज की वीडियो में फ्रेंड मैं आपको ये बताने वाला हूँ, यानी कि जब कभी भी अगर बाइक स्टार सिटी का जब इंजन साउंड की प्रॉब्लम होती है तो उसमें क्या क्या पार्ट्स की दिक्कत होती है, यानी कि क्या क्या पार्ट्स ख़राब होते हैं जो गाड़ी के, यानी कि स्टार सिटी जो बाइक है उसके इंजन में से जो आवाज़ आती है। ठीक है, मैं आज की वीडियो में ये पार्ट्स आपको दिखाने वाला हूँ कि किन किन पार्ट्स की वजह से वो इंजन में साउंड की प्रॉब्लम होती है। तो चलो करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड, ये जो है ऊपर ये तो चैम्बर है, चैम्बर वॉश करके रखे हैं। इधर क्लच साइड है, इधर ये क्लच प्लेट सिस्टम है, क्लच कटोरा, क्लच होजिंग, क्लच सेंटर सिस्टम है। ठीक है, ये इसकी नट बोल्ट वगैरह है, ये इसकी टाइम चेन प्लेट वगैरह है, ये मैग्नेट वगैरह। और इधर जो देख रहे हो आप, ये गियर बॉक्स, किक शाफ्ट एंड गियर चेंजर, ऑयल पंप गलारी, ऑयल पंप जाली, किक स्प्रिंग और ये बोल्ट इंजन के चैम्बर बोल्ट हैं। बाकी वो वैसी मतलब मैग्नेट कवर के और बाकी जनरल बोल्ट जो भी हैं ये है। मैं बात कर रहा था आपसे, यानी कि इंजन में जो नॉइज़ की प्रॉब्लम आती है, यानी इंजन साउंड की जो प्रॉब्लम आती है वो किन किन पार्ट्स ख़राब होने की वजह से आती है, वही मैं बताने वाला हूँ। यानी कि जब कभी भी अगर गाड़ी सूखी चलती है तो सूखी चलने के जो कारण जो इंजन में से आवाज़ आती है, यानी कि टिक टिक साउंड की जो आती है, यानी कि जब मोबिल ना हो गाड़ी में और हम गाड़ी ऐसी चलाते हैं तो इंजन में जो इफेक्ट पड़ता है, क्रैंक शाफ्ट पे क्या इफेक्ट पड़ता है, वो मैं आज की वीडियो में ये बताने वाला हूँ। तो जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड, ये है इंजन का मेन पार्ट, यानी इंजन जो पावर लगाता है, जो इंजन की क्रैंक होती है वो ये होती है। और ये जो क्रैंक है फ्रेंड, ये है स्टार सिटी की। तो क्रैंक में जो कंप्लेंट आती है, यानी क्रैंक में जो इंजन नॉइज़ की दिक्कत होती है, इंजन जो आवाज़ करता है तो उसमें जो खराबी होती है, उसमें खराबी होती है फ्रेंड ये देख रहे हो आप, कनेक्शन रोड कहते हैं इसको, क्रैंक शाफ्ट रोड असेंबली। तो ये जो है देखो फ्रेंड, देखो जब कभी भी अगर क्रैंक में साइड पिले होती है, जैसे कि देख रहे हो आप कितनी साइड पिले है, ये बहुत साइड पिले है। जब भी साइड पिले होती है तो जब भी क्रैंक में आवाज़ आती है, इंजन में टिक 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 आवाज़ आती है। एक तो ये साइड पिले होती है जब, और जब ये पिन, इसके अंदर पिन और एक बैरिंग लगा हुआ होता है, जब इसकी पिन ख़राब होती है तो इसमें ऊपर नीचे भी पिले हो जाती है। इसमें जो है ऊपर नीचे के भी पिले है, जो आपको दिख रहा होगा, शायद ना दिख रहा हो पर इसमें प्ले है। तो इसकी जो है ये क्रैंक शाफ्ट ख़राब है, ये गाड़ी जो है सूखी चल गई थी। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जब कभी अगर आपकी गाड़ी में टिक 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 साउंड आती है बिना मोबिल के, तो इसके क्रैंक शाफ्ट के बैरिंग ख़राब हो जाते हैं ये वाले, और ये जो होते हैं ये भी ख़राब हो जाते हैं। पर जब कभी भी जब क्रैंक रिपेयर होती है तो उसमें कनेक्शन रोड नई पड़ती है, जब जाके इंजन की साउंड बहुत ही नई जैसी, बहुत ही स्मूथ आवाज़ आती है। ठीक है फ्रेंड, तो आप समझिए हो कि क्रैंक शाफ्ट में जो कंप्लेंट होती है, जो खराबी होती है वो क्या होती है। अब इसकी जो है क्रैंक बहुत ही ज़्यादा ख़राब है बहुत। तो जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड, ये है वो क्रैंक शाफ्ट, यानी कि मैं आपको ये बताऊं कि इसमें जो नॉइज़ की जो दिक्कत होती है, यानी कि जब क्रैंक शाफ्ट ख़राब होती है तो ख़राब में क्या दिक्कत होती है वो मैंने आपको बताया। करने का फ्रेंड उपाय होता है वो ये होता है कि जब कभी अगर इंजन को इसको ऐसे पकड़ के, ऐसे आपको आ रही होगी आवाज़ किट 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 किट, जब ये रनिंग टाइम चलती है गाड़ी तो रनिंग टाइम में इसमें बहुत आवाज़ आती है फ्रेंड। तो इस हिसाब से इसकी फ्रेंड इंजन की नॉइज़ को आप देख सकते हैं और इसको क्लियर कर सकते हैं। और फ्रेंड अब हम बात करते हैं इसके पिस्टन ब्लॉक किट की, यानी कि जब कभी भी अगर मोबिल नहीं होता गाड़ी में तो यानी क्रैंक शाफ्ट के बाद और क्या दिक्कत होती है गाड़ी में, मैं ये बताता हूँ आपको। ठीक है, यानी अभी जो मैंने बताया आपको, यानी क्रैंक शाफ्ट जो है, क्रैंक शाफ्ट की जो रोड है, ये रोड ख़राब हो जाती है। और दिक्कत जो आती है फ्रेंड, ये देख रहे हो आप, यानी कि ये है सिलेंडर किट और ये है इसमें पिस्टन। जब कभी भी अगर गाड़ी सूखी चलती है तो फ्रेंड इसमें जो है ना, ये पिस्टन बहुत सूखा चलने के कारण ऐसा होता है कि ये जो है इसमें जो है यानी कि दिक्कत हो जाती है। यानी कि इसमें कुछ गाड़ियाँ जो होती हैं वो पिस्टन सीध मारता है, कुछ गाड़ियों का जो होता है पिस्टन सूखा चलने के कारण ये जो ब्लॉक किट है ना, ब्लॉक किट कट जाती है, यानी कि उसमें जो है पिस्टन ढीला हो जाता है। जैसे कि माना ये देखो आप, ये इसमें पिस्टन है, इसमें फ़िलहाल रिंग विंग तो है नहीं, और इसमें जो है खाली पिस्टन और ये ब्लॉक किट है। और ब्लॉक किट जो है फ्रेंड, ब्लॉक किट में जो पिस्टन है ये ढीला हो जाता है, जैसे कि इस गाड़ी में हुआ है। यानी कि जब पिस्टन ढीला होता है किसी भी गाड़ी में तो इस पिस्टन की भी साउंड सेम आती है जैसे क्रैंक शाफ्ट की आती है, यानी कि लोड पे आती है क्रैंक शाफ्ट की, जैसे हम वजन रखते हैं जब कभी क्रैंक शाफ्ट की आवाज़ आती है।
और जब हम एक्सेलेटर खींचते हैं जब इसकी क्रैंकशाफ्ट की आवाज़ आती है। और जो पिस्टन की आती है फ्रेंड, पिस्टन की जो आवाज़ आती है, पिस्टन की कंटिन्यू आवाज़ आती है। जब कभी अगर गाड़ी का पिस्टन ख़राब होता है किसी भी गाड़ी में और इंजन साउंड की प्रॉब्लम हो तो इसकी कंटिन्यू आवाज़ आती है जब गाड़ी स्टार्ट करते हैं जब। ठीक है, अब इस गाड़ी का कंप्लेंट है ये पिस्टन इसका नया पड़ेगा फ्रेंड। और मोबिल ना होने के कारण गाड़ी में, अगर मोबिल ना हो गाड़ी में और हम गाड़ी को ऐसे चलाते हैं सूखी बिना मोबिल के, तो जैसे कि देख रहे हो आप, ये है कैम शाफ्ट। ये इसका पिस्टन इधर रखा हमने। अब ये जो है कैम शाफ्ट फ्रेंड, जब कभी भी अगर गाड़ी में मोबिल ना होता है, मोबिल ना होने के कारण ये कैम शाफ्ट ख़राब हो जाती है। और इसके जो जहाँ पर ये बेरिंग लग रहे हैं, बेरिंग तो ख़राब वैसे बहुत कम होते हैं, पर ये जो कैम शाफ्ट है इस गाड़ी की, कैम शाफ्ट के जो जहाँ पर ये जो रोकर चलते हैं, रोकर चलने की जगह पर से ये कट जाती है जिस गाड़ी में ऑयल नहीं होता है फ्रेंड। ऐसी दिक्कत होती है मोबिल ना होने के कारण। कई सारी गाड़ियों में ऐसी दिक्कत होती है, अक्सर देखा है मैंने कई बार। और जैसे कि देख रहे हो आप फ्रेंड, बिना मोबिल के ये जो रॉकर हैं, इसके हेड के रॉकर, कैम रॉकर कहते हैं इसको, इसके ये जो बेरिंग है ना, जो कैम शाफ्ट पे चलते हैं, ये बेरिंग भी ख़राब होते हैं। और कुछ कंडीशन में ऐसा होता है कि ये जो पिनें होती है ना, रॉकर की पिनें, ये भी ख़राब हो जाती हैं बिना मोबिल के। यानी कि जो मोबिल नहीं होता गाड़ी में वही दिक्कत, यानी कि बिना मोबिल के अगर गाड़ी चलाएंगे तो हम इसके जो रॉकर की पिनें हैं ये ख़राब हो जाती हैं। फिर इंजन की नॉइस की दिक्कत होती है, इंजन में साउंड आती है बहुत ज़्यादा, टिक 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 साउंड आती है। यानी कि मेरा कहने का मतलब ये कि बिना मोबिल के अगर गाड़ी चलाते हैं तो नुकसान ज़्यादा होता है। यानी कि देख रहे हो आप, क्रैंक शाफ्ट ख़राब होना, रिंग पिस्टन हेड ख़राब होना, कैम शाफ्ट ख़राब होना, रॉकर ख़राब होना। और जैसे कि देख रहे हो आप, ये भी रॉकर है, इसमें बेरिंग ख़राब होना, और भी कई सारी दिक्कतें आती हैं जो शायद आपको ना ही मालूम हो। यानी कि बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, यानी नुकसान ज़्यादा बढ़ता है। जब कभी भी अगर आप अपनी गाड़ी में मोबिल खाने की दिक्कत हो तो उसका मोबिल का जो टॉपअप है वो करते रहना फ्रेंड। यानी उससे ये होता है कि नुकसान बढ़ता नहीं है। और इसके जो हेड के वाल्व होते हैं फ्रेंड, वाल्व भी ख़राब हो जाते हैं। वो मैंने आपको पहले शॉर्ट वीडियो में दिखाया है, पर मैं अब दिखाऊँ तो अब इसका ये जो है, ये है फ्रेंड हेड। इसे सिलेंडर को रखते हैं, ये रहा इसका हेड। यानी कि जो है स्टार सिटी का इंजन है, मैंने आपको पहले ही बताया फ्रेंड। और इसका जो है हेड का ये सारा कैम है मैंने निकाल दिया है ऑलरेडी। और ये हैं इसके हेड के वाल्व। हेड के वाल्व जो है फ्रेंड, हेड के वाल्व यहाँ से ख़राब होते हैं, इस जगह से। ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई है, जैसे वैसे वाल्व जैसे, मतलब मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, लिंक आई बटन पे मिल जाएगा उसको। वाल्व जो ख़राब होते हैं, वाल्व कैसे ख़राब होते हैं वो मैंने आपको बताया है। वाल्व जो ख़राब होते हैं फ्रेंड, वो यहाँ से इस जगह से ख़राब होते हैं फर्स्ट टाइम। फिर सेकंड टाइम यहाँ से ये जो होते हैं, ये जो जहाँ पर वाल्व सील चलती है यहाँ से ख़राब होते हैं। अगर यहाँ से वाल्व ख़राब होते हैं तो यहाँ से ये होता है कि गाड़ी मोबिल भी बहुत खाती है दबा के। यानी कि वाल्व सील लीक हो जाती है तो फिर डायरेक्ट मोबिल जाता है पिस्टन पे। उस कंडीशन में मोबिल बहुत खाती है गाड़ी। यानी कि जो मुँह भर के मोबिल खाती हैं, यानी मुँह भर के मोबिल फेंकती हैं सिलेंडर में को, तो उनकी जो दिक्कत होती है फ्रेंड, वो यहाँ से जो वाल्व सील होती है ना, वाल्व सील लीक होने के कारण यहाँ से वाल्व कटे हुए होते हैं, तब जाके दिक्कत होती है मोबिल खाने की। अब इस कंडीशन में फ्रेंड आप समझ गए होंगे कि हेड में रखता हूँ इधर, कि इंजन में मोबिल ना होने के कारण कितनी बड़ी बड़ी नुकसानियाँ होती हैं। वो मैंने आपको, मतलब इंजन ऑयल ना होने के कारण कितने बड़े बड़े नुकसान होते हैं वो मैंने आपको दिखा दिया फ्रेंड। और ज़्यादातर तो ये होता है कि इसकी क्रैंक शाफ्ट जो है, क्रैंक शाफ्ट बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है, बहुत जल्दी। और वो ये है कि मतलब नुकसान वाली बात है। तो आप समझ गए होंगे फ्रेंड कि यानी कि जब कभी भी अगर आपकी गाड़ी में इंजन साउंड की प्रॉब्लम हो तो उसको पूरा इंजन ही होता है, और पूरे इंजन में जो काम होता है वो यही होता है फ्रेंड। और जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड, ये है इसकी टाइमिंग चेन। और एक बात मैं बताऊँ आपको, स्टार सिटी बाइक की अगर जब कभी अगर टाइमिंग चेन होती है तो टाइमिंग चेन से भी बहुत इंजन में नॉइस आती है फ्रेंड। इस बात का भी आपको ध्यान लगाना है। और टाइमिंग चेन की जो दिक्कत होती है ज़्यादा होती है अक्सर गाड़ी में। मानो ऐसा मानो कि जब कभी भी अगर इंजन में मोबिल ना हो तो क्रैंक शाफ्ट, पिस्टन, कैम शाफ्ट, रॉकर, हेड के वाल्व वगैरह वगैरह ख़राब होते हैं। पर जब अगर टाइमिंग चेन जो होती है, टाइमिंग चेन ख़राब होती है तो ये तो अक्सर मैक्सिमम ज़्यादा, मतलब 30-35 हज़ार किलोमीटर के आसपास इसमें साउंड आने की समस्या होती है। तो ऐसा भी होता है जो इंजन में जो नॉइस की प्रॉब्लम होती है टाइमिंग चेन से भी होती है फ्रेंड। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, टाइमिंग चेन को भी आपको चेंज करना पड़ेगा। तो ठीक है फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, कैसी लगी वीडियो कमेंट में जरूर बताना। और फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ। और अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं।
और जो भी आपको अगर कोई दिक्कत या कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जल्दी ही आपको बताऊंगा।